अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमर और आप देख रहे हैं जलंधर बिल्डिंग मटीरियल स्टोर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं दोम ईंट के हवाले से। बहुत ही अहम टॉपिक है। बहुत से लोग मिस्टेक करते हैं कि अपने जो बुनियादें होती हैं या जो मकान की बेस होती है जिस पर उसने खड़ा होना होता है उसमें दोम ईंट का इस्तेमाल कर लेते हैं, सिर्फ इसलिए कि दोम ईंट सस्ती होती है। वो ये जानने की कोशिश ही नहीं करते कि भाई दोम ईंट किस मकसद के लिए बनाई जाती है, किस मकसद के लिए बनती है, ये क्यों बनती है और इसके कितने नुकसानात हो सकते हैं आपकी ओवरऑल बिल्डिंग पर। तो दोस्तों आज की वीडियो इसी के मुतल्लिक है कि दोम ईंट के क्या नुकसानात हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या आपको ये बेस में इस्तेमाल करनी चाहिए, अगर बेस में इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए तो ये किस जगह आपको इस्तेमाल करनी चाहिए। तो ये तमाम बातें मैं आपको बताने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आपको जो हम डेली बिल्डिंग मटीरियल की इन्फॉर्मेशन और रेट्स के हवाले से वीडियोज़ अपलोड करते हैं उसके मतलब सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और दोस्तों अगर आप मुझसे कोई पर्सनली क्वेश्चन पूछना चाहते हैं या कोई मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप मेरे ये इंस्टाग्राम का अकाउंट है, इधर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं और मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। Welcome to Jalandhar Building Material and Sanitary Store YouTube channel. दोस्तों सबसे पहले आपको दोम ईंट का पता होना चाहिए कि दोम ईंट होती क्या है। अगर आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं है तो सबसे पहले आप मेरी ये आई बटन में मैंने वीडियो लगा दी है, उसको देख लीजिएगा कि अव्वल और दोम ईंट क्या होती है और अच्छी अव्वल ईंट कौन सी होती है। इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, तभी आपको पता होगा कि दोम ईंट कौन सी है और अव्वल ईंट कौन सी है। ये ना हो कि आप अव्वल ईंट लेने जाएं और भट्टे वाला आपको दोम ईंट पकड़ा दे। दोस्तों ये तो बात हो गई अव्वल और दोम ईंट की। बात करते हैं कि दोम ईंट क्या आपको अपने मकान में इस्तेमाल करनी चाहिए। दोस्तों सबसे बड़ी लोग मिस्टेक ये करते हैं कि वो अपनी बेस में दोम ईंट का इस्तेमाल कर जाते हैं। तो इधर एक मिसाल के ज़रिए मैं आपको समझाता हूँ कि दोम ईंट का क्या नुकसानात हो सकते हैं आपके मकान पर। दोस्तों एक मिसाल है, आप अपने पाँव और टांगों के ज़रिए खड़े होते हैं। अगर आपके पाँव में फ्रैक्चर आ जाता है, पाँव ख़राब हो जाता है, अल्लाह ना करे ऐसा हो, या आपकी टांग में कोई मसला बन जाता है तो आप कभी भी खड़े नहीं होंगे, व्हील चेयर पर बैठ जाएंगे। तो दोस्तों जो मकान की बेस होती है ना, जो बुनियादें होती हैं, वो मकान की टांगे और पाँव होते हैं जिस पर पूरा मकान खड़ा होता है। तो अगर आप उसको ही फ्रैक्चर कर देंगे, उसमें ही नाकस मटीरियल इस्तेमाल कर देंगे तो दोस्तों फिर मकान कैसे खड़ा होगा। छोटी मोटी बिल्डिंग तो उस पर कोई मसला इतना नहीं करेगी, लेकिन अगर आप डबल स्टोरी ट्रिपल स्टोरी बनाने जा रहे हैं और अच्छे पैसे लगाने जा रहे हैं तो आप ये गलती कभी भी मत कीजिएगा कि अपने मकान की बेस में दोम ईंट लगा दें। दोस्तों दोम ईंट के नुकसानात की तरफ मैं आता हूँ, क्योंकि ये तो मैंने बता दिया है कि ये आपको नहीं लगानी चाहिए। लगानी क्यों नहीं चाहिए? नंबर 1 इसकी मजबूती। दोस्तों ये क्रैक बहुत जल्दी होती है, इसकी बिल्कुल भी मजबूती नहीं होती। ये तो फ्रेंड पहली बात तो ये हो गई कि ये मजबूत नहीं होती, क्रैक होती है। जब इस पर वज़न डलेगा तो ये बैठ सकती है, क्रैक हो सकती है। दूसरे नंबर पर जो इसके सबसे बड़ा मसला है वो होता है सीपेज का, सलाब का। जब आप इस पर पानी डालेंगे, पहली बार डालेंगे, दूसरी बार डालेंगे, जितनी बार भी डालेंगे ये तो पानी को अपने अंदर जज़ब करेगी। जबकि जो अव्वल किस्म की अच्छी ईंट होती है उस पर एक बार पानी वो अपने अंदर जज़ब करेगी, उसके बाद वो दोबारा अपने अंदर पानी नहीं जज़ब करेगी। अब होता क्या है जब पानी इतना जज़ब करती है ईंट, दोस्तों वो सलाब छोड़ती है। जब आप उसको लगाते हैं तो वो सलाब छोड़ेगी। जब आपने उसको लगाया होगा उस पर प्लस्तर करेंगे तो जब आप देखेंगे कि वो सूखेगा नहीं प्लस्तर, वो नमी रहेगी उसमें। और जब उस पर पेंट वगैरह करेंगे या पेंट वगैरह ना भी करेंगे तो कुछ देर बाद 2-4 मंथ बाद वो सलाब जब छोड़ेगी तो प्लस्तर उतरना शुरू हो जाएगा और साथ में आपका पेंट भी उतरना शुरू हो जाएगा। और अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि बेस पर जो होती है नमी काफ़ी होती है कुछ मकानों के, तो उसमें अक्सर यही रीज़न होता है कि कुछ लोगों को पता नहीं होता, वो अव्वल के बजाय दोम ईंट बेच देते हैं भट्टे वाले। उनको पता ही नहीं होता कि ईंट की क्वालिटी चेक कैसे करनी है। तो उस पर जो मेरी वीडियो है वो आप लाजमी देख लें। और जो अगर आपको पता है कि ये दोम ईंट है तो उसको कभी भी बेस में इस्तेमाल मत करवाएं। अब आ जाते हैं कि दोम ईंट को इस्तेमाल किस जगह पर किया जाता है। दोस्तों दोम ईंट का इस्तेमाल मकान में ही होता है, मकानों की तामीर में ही होता है, लेकिन इसको ऐसी जगहों पर इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पर आर्जी तौर पर कोई बिल्डिंग आप खड़ी कर रहे हैं या बिल्कुल नॉर्मल टाइप का कोई मकान बना रहे हैं या आपके पास बजट बहुत कम है और उस बजट में कोई आप 2-4 कमरे खड़े करना चाह रहे हैं तो तब इसको इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप अच्छा मकान बनाने जा रहे हैं, आप इन्वेस्टमेंट भी अच्छी खासी करने जा रहे हैं तो ऐसा रिस्क कभी भी मत लीजिएगा कि आप 2-4 लाख की आपकी ईंट आ रही है तो आप कहेंगे यार 10-20 हज़ार इसमें बच जाएगा। तो ये गलती कभी भी मत कीजिएगा। जो लोग इसको बेस में इस्तेमाल करते हैं उसको कभी
कभी भी इस्तेमाल मत किया करें, आपके नए मकान का सत्यानाश कर देती है ये जो दोयम ईंट होती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की इन्फॉर्मेशन दोयम ईंट के बारे में पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।